सत श्री अकाल, मैं हूं दिलेर मेहंदी और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मेरे दोस्त शंकर साहनी जी की एक गजल एल्बम जो है वो रिलीज हो रही है। मेलोडी क्वीन, संगीत की सरस्वती आशा भोसले जी के साथ। आशा भोसले जी और शंकर साहनी जी बहुत कमाल दिले नादा न्यू एल्बम गजल की रिलीज हो रही है मॉम म्यूजिक के अंदर। मैं चाहूंगा कि आप सब इसे जरूर सुनें और अपना बहुत सारा प्यार दें। और ये एल्बम है दिले नादा। मुझे बहुत अच्छा लगा शंकर जी के साथ काम करके। वह बहुत ही अच्छे गाने बनाए हुए हैं और इसमें मेरे 4 गाने हैं। चारों गाने बिल्कुल अलग हैं, बहुत डिफरेंट हैं। इसमें एक पंजाबी भी है और 3 हिंदी हैं, मतलब गजलें हैं, घर से हैं। दीदी, और आपने काफी सालों के बाद गजल गाया तो कैसा लगा आपको? बहुत सालों के बाद गजलें गाई मैंने और बहुत अच्छा लगा। लिखा हुआ भी अच्छा है, बनाया हुआ भी अच्छा है और शायद मैंने गाया भी अच्छा है, वो तो आप ही बताएंगे मुझे। मैं जरूर चाहूंगी कि ये तो गाने चलेंगे ही और नेक्स्ट एल्बम में उनके साथ करना जरूर चाहूंगी। देखते ही उनको लब ये थरथराते हैं, राम जाने वो नजरों से क्या पिलाते हैं, राम जाने वो नजरों से क्या पिलाते हैं। देखते ही उनको लब ये थरथराते हैं, देखते ही उनको लब ये थरथराते हैं।